50 WPM हिंदी टाइपिंग डिक्टेशन स्टार्ट। ऐसे मामलों में जहां निरोध आदेश ऐसे व्यक्तियों के संबंध में पारित किए जाते हैं जो किसी अन्य विधि के अधीन पहले से ही कारागार में हों, वहां निरोध प्राधिकारियों को अपने विवेक का प्रयोग करना चाहिए और निरोध के आधारों में ऐसे व्यक्तियों को जमानत पर छोड़े जाने के अवसर को ध्यान में रखते हुए कि उनको निवारक निरोध विधि के अधीन निरोध में रखने की आवश्यकता के संबंध में निर्देश देना चाहिए। पूर्णविराम। निरुद्ध व्यक्ति का अभिरक्षा में बना रहने से निवारक निरोध का आदेश अविध मान्य नहीं होता और विशिष्ट मामले के तथ्यों के आधार पर इसका विनिश्चय करना चाहिए। पूर्णविराम। निवारक निरोध राज्य की सुरक्षा या लोक व्यवस्था को बनाए रखने या तस्करी क्रियाकलापों आदि के निवारण के प्रतिकूल ढंग से कार्य करने से निरुद्ध व्यक्ति को रोकने के लिए आवश्यक होता है। साधारणतः जब निरुद्ध व्यक्ति पहले से ही अभिरक्षा में हो तब ऐसा आदेश पारित करना आवश्यक नहीं है। पूर्णविराम। निरोध प्राधिकारी को निरुद्ध व्यक्ति का अभिरक्षा में होने के तथ्य की जानकारी दर्शित करनी चाहिए और निरोध आदेश पारित करते समय इस पहलू को ध्यान में रखना चाहिए। पूर्णविराम। यदि निरोध प्राधिकारी का युक्ति युक्त रूप से इस अकाट्य सामग्री के आधार पर यह समाधान हो जाता है कि उसके रिहा किए जाने की संभावना है और अभियुक्त की विगत गतिविधियों को ध्यान में रखते हुए जो तात्कालीन समय पर भी की गई हो उसे ऐसे प्रतिकूल क्रियाकलापों में लिप्त होने से रोकने के लिए निरुद्ध करना आवश्यक है। तो विद्यमान रूप से ऐसा निरोध आदेश किया जा सकता है। पूर्णविराम। जहां पहले से ही अभिरक्षा में रह रहे व्यक्ति की बाबत निरोध आदेश में यह
उपदर्शित नहीं किया गया है कि निरुद्ध व्यक्ति को जमानत पर छोड़ दिए जाने की संभावना है, वहां ऐसा आदेश दोषपूर्ण होगा। पूर्ण विराम। इस बाबत निम्नलिखित सिद्धांत उपवर्णित किए गए हैं। पूर्ण विराम। अभिरक्षा में किसी व्यक्ति के मामले में भी निरोध आदेश विधिमान्यतः पारित किया जा सकता हो, यदि आदेश पारित करने वाले प्राधिकारी को इस तथ्य की जानकारी है कि वह वास्तव में अभिरक्षा में है, यदि उसके समक्ष रखी गई विश्वसनीय सामग्री के आधार पर उसे यह विश्वास करने का कारण है कि अभियुक्त को जमानत पर छोड़ दिए जाने की वास्तविक संभावना है, और यह कि छोड़ दिए जाने पर वह सभी संभाव्यताओं में प्रतिकूल क्रियाकलापों में लिप्त हो जाएगा, और ऐसा करने से उसे रोकने के लिए उसे निरुद्ध करना आवश्यक है। पूर्ण विराम। यदि उस बाबत समाधान अभिलिखित करने के पश्चात आदेश पारित किया जाता है कि वह आदेश विधिमान्य होगा। पूर्ण विराम। प्रस्तुत मामले में तथ्यात्मक स्थिति यह दर्शित करती है कि निरुद्ध व्यक्तियों ने गिरगिट की तरह बार बार अपना रंग बदला है, अर्थात पहले उन्होंने जमानत ली और फिर जमानत पत्र रद्द कराकर अभिरक्षा में वापस आ गया और फिर से जमानत ले ली। पूर्ण विराम। अभिलेख से यह दर्शित होता है कि अंततः जब निरुद्ध व्यक्तियों ने तारीख 25 नवंबर 1999 को अभिरक्षा में अभ्यर्पण किया, जब निरोध आदेश पूर्वोक्त पहलू पर निरोध प्राधिकारी द्वारा विचार करने के पश्चात निष्पादित किए गए और आदेश निष्पादित करने के लिए निर्देश किया गया। पूर्ण विराम। स्टॉप।